जैसा कि आप लोगों को पता है कि विंटर सीज़न आने वाला है, विंटर सीज़न इज़ अराउंड द कॉर्नर और उससे पहले सेमी विंटर जो है वो स्टार्ट हो गई है। सेमी विंटर मतलब हल्की ठंड। वेदर चेंजेस के कारण यानी बदलते मौसम के कारण कुछ वायरल इन्फेक्शन लोगों को होते हैं, जिसमें खाँसी, जुकाम, कफ एंड कोल्ड बहुत कॉमन है। जब भी किसी को खाँसी या जुकाम होता है, तो उसको छींक आने लगती है। ही स्टार्ट्स स्नीज़िंग और सबसे बड़ी बात कि उसकी नाक बहने लगती है। ही हैज़ अ रनी नोज़। जब खाँसी-जुकाम बिगड़ जाता है, यानी व्हेन समवन हैज़ बैड कफ एंड कोल्ड, तो उसके साथ कुछ और दिक्कत हो जाती है। जैसे उसकी जो चेस्ट होती है, उसमें काफ़ी बलगम जमा हो जाता है। तो उसको हम बोलते हैं चेस्ट कंजेशन। जो बलगम होता है, उसको हम इंग्लिश में कहते हैं म्यूकस, जिसकी वजह से गले में खराश हो जाती है। ये इसलिए होता है क्योंकि आपको ठंड लग गई होती है। इट हैपेंस बिकॉज़ यू आर कॉट बाय कोल्ड। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अपने आप को हेल्दी और फिट रखें क्योंकि इलाज से बढ़िया है परहेज। प्रिकॉशन इज़ बेटर देन क्योर।